ये ले बंटी पकड़। अरे ये क्या, हमारे फुटबॉल कहाँ जा रहा है? भैया आपने मेरा फुटबॉल क्यों तोड़ दिया? अरे मेरे फुटबॉल सबसे बेस्ट है। लेकिन आपने इन लोगों को रूला का सही नहीं किया। हाँ तो क्या कर लोगे तुम मेरा? अरे चिंकी रो मत, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें एक नया फुटबॉल बना कर दूंगा। ये है मेरा नया फुटबॉल। सो दोस्तों मेरे पास नया बॉल खरीदने के लिए पैसा नहीं है, इसीलिए लकड़ी से मैं एक नया फुटबॉल बनाकर इन लोगों को दे रहा हूँ। अरे ये सब क्या है? अरे अब इस सब से क्या मतलब है तुम्हारा? अरे पागलो, लकड़ी से फुटबॉल नहीं बनता है। अरे हाँ वो तो मुझे भी पता है। दोस्तों इस घमंड की बात मत सुनो। तो अभी हम फुटबॉल के टुकड़ों में कर रहे हैं कलर, और कलर करना खत्म होते ही हम फुटबॉल के आपस में जोड़ने की काम स्टार्ट कर दिए हैं। एंड फाइनली हमारा फुटबॉल बनकर हो गया है रेडी। अभी हम लोग इस फुटबॉल से खेलेंगे, तब तक आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।